চলতি আগস্ট মাসের ১৬ দিনে ১১৭ কোটি ১০ লাখ ডলার দেশে পাঠিয়েছেন প্রবাসীরা, যা গত বছরের আগস্টের একই সময়ের চেয়ে ১৬.৩০% বেশি। আসসালামু আলাইকুম জি, ওয়েলকাম ব্যাক টু মাই চ্যানেল। আপনারা কেমন আছেন? আমি ভালো আছি, আশা করি সবাই ভালো আছেন। তো জি, আজ আমরা বাত করতে वाले हैं বাংলাদেশ में पैदा होने वाले डॉलर के अब बहरान को लेके। यहाँ पे ये जो क्राइसिस हैं अब ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि जो गैर मुल्की बांग्लादेशी हैं जो कि अदर कंट्रीज़ में जाके मेहनत कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, बांग्लादेश में उन्होंने ढेरों ढेर रेमिटेंसेस जो हैं भेजी हैं, और इतनी ज़्यादा रेमिटेंसेस बेसिकली रिकॉर्ड रेमिटेंसेस जो हैं भेजी गई हैं बांग्लादेश में जो गैर मुल्की बांग्लादेशी हैं उनकी जानिब से, जिसके बाद जी अब डॉलर का जो बहरान है वो कम होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि जो बांग्लादेश के रिजर्व थे वो तेज़ी के साथ कम हो रहे थे, लेकिन अब चूँकि रेमिटेंसेस बांग्लादेश में आना स्टार्ट हो गई हैं तो अब जो डॉलर क्राइसिस हैं वो बांग्लादेश में ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं। 16 अगस्त को जी बिरौन मुल्क जो बांग्लादेशी हैं उन्होंने 117 मिलियन डॉलर्स भेजे एक दिन के अंदर अंदर, और अगर इसका कंपैरिजन पिछले साल के साथ करें तो ये 16% से भी ज़्यादा का इजाफा है जो कि इस साल देखने को मिला है। अभी कितनी रेमिटेंसेस हैं जो कि बांग्लादेश में आने वाली हैं, इंक्रीज़ होने वाले हैं, और इस साल की जो रिकॉर्ड रेमिटेंसेस हैं वो बनने वाली हैं। अभी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी रिपोर्ट आप लोगों ने पूरी देखनी है। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, लाइक का बटन सामने हो उसे जल्दी से क्लिक कर दें। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। अस्सलाम वालेकुम, आमंत्रण জানাচ্ছি ब्लूट्यूब इन्फोटेनमेंटर आज के आयोजन। पूरा वीडियो जुड़े আপনাদের সাথে আছি আমি হাসানুল ইসলাম। বাংলাদেশের ডলার সংকট চরমে, সংকট সমাধানে রিজার্ভ থেকে ডলার ছাড়ছে বাংলাদেশ ব্যাংক। এসব উদ্যোগের মধ্যে প্রশান্তি সুবাতাস নিয়ে আসছে রেমিটেন্স। প্রবাসীদের পাঠানো রেমিটেন্স বেড়েই চলেছে, জুলাই মাসের পর আগস্টেও প্রবাসী আয় ঊর্ধ্বমুখী, বিস্তারিত থাকছে প্রতিবেদনে। মূল ভিডিওতে যাওয়ার আগে ছোট্ট একটি অনুরোধ, প্রিয় জনভূমিকে নিয়ে আমাদের এই পথচলায় বিডিটিউব ইনফোটেনমেন্ট চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকুন আপনিও, আর ইতিমধ্যে সাবস্ক্রাইব করে থাকলে আপনাকে অসংখ্য ধন্যবাদ। চলতি আগস্ট মাসের ১৬ দিনে ১১৭ কোটি ১০ লাখ ডলার দেশে পাঠিয়েছেন প্রবাসীরা, যা গত বছরের আগস্টের একই সময়ের চেয়ে ১৬.৩০% বেশি। গত বছরের এ সময়ে প্রবাসীরা ডলার পাঠিয়েছেন ১০০ কোটি ৭০ লাখ। বাংলাদেশ ব্যাংকের তথ্য অনুযায়ী চলতি আগস্ট মাসে প্রতিদিন গড়ে রেমিটেন্স এসেছে ৭ কোটি ২৬ লাখ ডলার, অর্থাৎ প্রবাসীদের পাঠানো এই রেমিটেন্স প্রবাহ বেড়েই চলেছে। জুলাই মাসের পর আগস্টেও প্রবাসী আয়ের গতি বেশ ঊর্ধ্বমুখী রয়েছে। বাংলাদেশ ব্যাংকের তথ্য বলছে জুলাই থেকে শুরু হওয়া নতুন অর্থবছরের প্রথম দেড় মাসে ৩২৮ কোটি ৬০ লাখ ডলারের রেমিটেন্স পাঠিয়েছেন প্রবাসীরা, অর্থাৎ আগের বছরের একই সময়ের হিসাবে বেশি এসেছে ১৩.৫০%। ২০২১-২২ অর্থবছরের প্রথম দেড় মাসে ২৮৭ কোটি ৮০ লাখ ডলার পাঠিয়েছিলেন প্রবাসীরা। সংশ্লিষ্ট খাতের বিশেষজ্ঞরা বলছেন গত ১৬ দিনের মতোই মাসের বাকি দিনগুলোতেও ইতিবাচক রেমিটেন্সের ধারা অব্যাহত থাকবে। গত জুলাই মাসের মতো চলতি আগস্ট মাসেও ২ বিলিয়ন ডলারের বেশি রেমিটেন্স দেশে আসার সম্ভাবনা রয়েছে। উল্লেখ্য, ২০২১-২২ অর্থবছরে প্রবাসী আয় কমে যায়, পুরো অর্থবছর জুড়ে ২১০৩ কোটি ডলার এসেছে, অর্থাৎ গড়ে প্রতিদিন ৫ কোটি ৭৬ লাখ ডলার পাঠিয়েছিলেন প্রবাসীরা। গত ২০২০-২১ অর্থবছরে ২৪৭৮ কোটি ডলার রেমিটেন্স পাঠান প্রবাসীরা, ওই অর্থবছরে প্রতিদিন গড়ে ৬ কোটি ৭৯ লাখ ডলার প্রবাসী আয় হিসেবে দেশে এসেছিল। প্রিয় দর্শক, সবশেষে কিছু কথা না বললেই নয়, এই প্রবাসীরা আমাদের দেশের জন্য অনেক বড় সম্পদ, আমাদের রিজার্ভের অন্যতম উৎস রেমিটেন্স, আর এই রেমিটেন্স প্রবাহকে সচল রাখে আমাদের প্রবাসীরা। শুধুমাত্র নিজের পরিবার ও দেশের কল্যাণে এই প্রবাসীরা পড়ে থাকে বিদেশের মাটিতে, ত্যাগ করে নিজের সুখকে, হাড় ভাঙা পরিশ্রম করে দিনরাত, অথচ এই প্রবাসীরা তাদের প্রাপ্য সম্মানটুকু তো পায়ই না, উল্টো প্রতিনিয়তই শিকার হয় হয়রানির। অথচ এই রেমিটেন্স যোদ্ধারাই প্রতিবার দেশের সংকটকালীন সময়ে দেশের অর্থনীতির চাকাকে সচল রাখতে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করে। বন্ধ করা হোক প্রবাসী ভাই বোনদের হয়রানি, বাড়ানো হোক তাদের সুযোগ সুবিধা,
সেই সাথে দেয়া হোক তাদের যথাযথ সম্মান। এই প্রত্যাশা শেষ করতে ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है, बांग्लादेश में रेमिटेंसेस में कितना रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। यहाँ पे ये जो फॉरेन बांग्लादेशी हैं, यहाँ पे जैसे इन्होंने कहा कि बहुत मेहनत करते हैं और अपने मुल्क में जो है डॉलर्स ठीक है धड़ाधड़ भेज रहे होते हैं और इनकी वजह से जो मुल्क की इकॉनमी है बहुत अच्छा असर पड़ता है इन रेमिटेंसेस की वजह से। लाइक अभी जिस तरह बांग्लादेश बहरान का शिकार हुआ है, क्राइसिस का शिकार हुआ हुआ है और अब बांग्लादेशी इतनी अच्छी रेमिटेंसेस बांग्लादेश में भेज रहे हैं और एक दिन के अंदर अंदर इतनी जो बड़ी क्वांटिटी है रेमिटेंसेस की बांग्लादेश में भेजी गई है। इसके अलावा जो है कहा जा रहा है कि 3 महीने में रिकॉर्ड इजाफा होगा और पॉसिबिलिटी है कि 2 महीने के अंदर अंदर $2 अरब की रेमिटेंस बांग्लादेश में आएंगे। और अब जिन लोगों की जानिब से भी ये बातें की जा रही थी कि बांग्लादेशी अब श्रीलंका बन गया है, बांग्लादेश के जो रिजर्व्स हैं वो बिल्कुल अब ख़त्म होने जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा डाउनफॉल का शिकार हो गए हैं, अब बांग्लादेश के पास सिर्फ 3-4 महीने के जो रिजर्व्स हैं वो बचे हैं, 3-4 महीने का बांग्लादेश सामान जो है अपने लिए ख़रीद सकता है, इसके बाद बांग्लादेश श्रीलंका बन जाएगा। तो उन सब लोगों की जो ज़बानें हैं बंद हो गई हैं और रेमिटेंसेस का इतना भारी इजाफा, अगर इंडियन मीडिया की बात करें तो वो कभी भी इस चीज़ को लेके इस चीज़ का जिक्र नहीं करेंगे, इस चीज़ को लेके रिपोर्ट नहीं करेंगे, बल्कि जो भी कोई नेगेटिव चीज़ होगी उसको रिपोर्ट किया जाता है और उसको खूब प्रमोशन दी जाती है कि बांग्लादेश जी अब तबाही के दहाने पे है और बांग्लादेश जी अब तबाह होने से बांग्लादेश को कोई भी नहीं रोक सकता। यहाँ कहते हैं जो जब तक अल्लाह ना चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता, दुश्मन लाख बुरा चाहे तो क्या नहीं होता, वही होता है जो मंजूरी खुदा होता है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि बांग्लादेश की रेमिटेंसेस बढ़ने की वजह से बांग्लादेश में जो क्राइसिस हैं वो कम हो रहे हैं और जो बांग्लादेश के रिजर्व्स हैं अब वापस उसी पोजीशन पे आ सकते हैं। शेख हसीना इसको काफ़ी अच्छा देख के मैनेज कर रही हैं, होपफुली आगे भी वो अपनी पॉलिसीज़ को लेके बांग्लादेश की इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करेंगी, स्ट्रेंथन करेंगी। आप लोगों का क्या कहना है इसके बारे में, आप लोगों का क्या पर्सपेक्टिव है, आप लोग इस चीज़ को कैसे देखते हैं, आया बांग्लादेश जो है आगे अपने रिजर्व्स को बढ़ाने में कामयाब होगा, अपनी पोजीशन उनकी बरकरार रखने में कामयाब होगा, आप लोगों का जो भी कहना है आप लोग बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। वीडियो को आप लोगों ने लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें, वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लाजमी नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज वहाँ पर जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। विल सी यू गाइस, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।